आप छोड़िए। अब चल के देखिए कैसा लग रहा है आपको। नेक को राइट साइड, नेक को राइट साइड, दाईं तरफ, ऐसे नेक को लेफ्ट साइड, सांस लीजिए, छोड़िए, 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 सांस लीजिए, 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 छोड़िए। ठीक है, सांस लीजिए, सांस पूरा अंदर, छोड़िए सांस, बिल्कुल ढीला छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। And this is right and left. Right is slightly shortened compared to left. Right आपका थोड़ा सा छोटा है लेफ्ट के कंपेरेटिवली। पैर आपके इसमें दर्द इस पैर में जा रहा है लेफ्ट में, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, यूज कीजिए। सांस लीजिए, छोड़िए, इसमें आवाज आती है क्या चलती है ना, इसमें आवाज आती है। अब ये दोनों बराबर है, घुटना उठना है ना, इसमें से आवाज आती है। इसमें से नहीं इस वाले में से, हाँ इसको सेट किया, इसको मैंने भी सेट किया। चट चट आवाज। अब नहीं, अभी देखिए, मूव करके देखिए ऊपर नीचे, इस वाले को भी, दोनों बराबर है। अभी यूज कीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, मेरा हाथ दीजिए, पानी थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए आप। गर्दन के पीछे हाथ लाइए, इधर छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, लूज कीजिए, छोड़िए। मेरी तरफ करवट ले लीजिए आप, अब उल्टा लेट जाइए, इसको नीचे वाले पैर को लंबा करिए, बस इसको मोड़ लीजिए आराम से, हाथ हटाइए, हाथ यहाँ से पकड़, इसको यहाँ से लूज छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, इस हाथ को यहाँ पीछे लेके आइए, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, हाथ को ढीला छोड़िए, ये वाला हाथ दीजिए, रिलैक्स छोड़िए, सांस लीजिए, फोल्ड करके लाइए, सांस लीजिए, छोड़िए, एक बार आप सीधा लेटिए वापस,
पैर अच्छे से खोलिए, खोलिए और खोलिए और चिपकाइए, पास पास चिपकाइए, खोलिए खोलिए, चिपकाइए, पास पास चिपकाइए, जोर लगाइए, तो खोलिए, चिपकाइए, वापस खोलिए, चिपकाइए, चिपकाइए, पूरा चिपकाइए जोर से, वापस खोलिए। अब बाहर बाहर की तरफ प्रेशर लगाइए, बाहर बाहर लगाइए, लगाइए, वापस खोलिए, खोलिए, बाहर की तरफ खोलिए, खोलिए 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 खोलिए, दोनों पैर फोल्ड कीजिए, बस फोल्ड, धीरे छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, उस तरफ करवट लेके बैठिए, दर्द कम हो जाएगा। खड़े हुए यहाँ आइए, यहाँ आइए, फेस उस तरफ करिए, फेस उस तरफ, हाथ खोलिए, आपके हाथ खोलिए, मेरे हाथ के ऊपर हाथ आपके लॉक करिए, एल्बो आगे टच कीजिए, कॉनी को आगे नीचे नीचे टच करिए, कॉनी नीचे रहेगा, सांस लीजिए, छोड़िए, अब चल के देखिए कैसा लग रहा है आपको। सही लग रहा है, पहले से